तो दोस्तों आप लोग इसकी आवाज़ को सुन सकते हैं। इसकी आवाज़ जो है जिसे हम हमिंग कहते हैं, तो ये हाई वोल्टेज पर जो ट्रांसफार्मर कार्य करते हैं, पावर ट्रांसफार्मर, वो ऐसी ही आवाज़ करते हैं। ये देख लीजिए, इसमें ये इसका पावर कूलेंट है, जो फैन इसको चलाया जाता है।